ये 10 टन का मशीन है। मेरे पास 11 टन का एक्सपेंशन बल्ब था। एक ख़राब था तो मुश्किल नहीं था, ये दोनों ख़राब हो गया, जिसके लिए मैं दोनों को चेंज किया। प्लस में इसका एक कंप्रेसर भी ख़राब था। ये कंप्रेसर है, ये कंप्रेसर निकाला है। ये वाला कंप्रेसर सेकंड हैंड ही है, वो लगा दिया इसके अंदर। इसके अंदर अभी हमने नाइट्रोजन होल्ड करके रखा है 100, और इसको हम लोग वैक्यूम पे रखा है। वैक्यूम भी लगभग आ चला है। गैस डालता है, फिर बड़ा वाला सिलेंडर का है नाइट्रोजन। गैस भी आ गया है, बस अभी इसमें गैस डालेगा और उसको लगाएगा वैक्यूम में। ये अपना मशीन है।